वाह, बड़ा मछली है सोचो। वाह देखो, वाह क्या है? फिश है, देखो दिखाओ, बड़ा फिश है। मत पकड़ो मत पकड़ो, गंदा हो जाएगा तेरा। सचिन ये वाह देखो क्या है सचिन, बड़ा फिश है। ये देखो बड़ा, ना ना मत पकड़ो, अभी गंदा हो जाएगा तुम लोग का, ठीक है? दूर से देखो, ठीक है? ना ना ना, दूर से देखो, दूर से देखो, दूर से देखो, ना ना दूर से देखो। सचिन देखो, और सचिन अच्छा से देख रहा है ना। ये ना सचिन, दूर से देखो, ठीक है? पकड़ना नहीं, सब गंदा हो जाएगा। इधर आओ, इधर आओ, मत पकड़ो तुम लोग, गंदा हो जाएगा तुम लोग। ना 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 ना, मत पकड़ो, पकड़ो नहीं, दूर से देखो तुम लोग, ठीक है?